यूं तो बारिश अब्रे रहमत है, लेकिन बारिश का उस वक्त बरसना यकीनन नाकाबिले कबूल है जब किसान की फसल पक कर बिल्कुल तैयार होती है। अप्रैल के माह में होने वाली बारिशों ने किसानों को तशवीश और परेशानी में मुब्तला कर दिया है। इतना कभी साडा नुकसान नहीं होया जिन्ना होन डिया हैगा। कणक साडी डिग्गी आ, मेरा वजन ही घटन डिया ते नुकसान बहुत ज़्यादा हैगा। 6 महीने का अरसा है कणक जी ते 6 महीने की साडी खेती हैगी है ते पूरे मुल्क ने खानी, असीं वेचांगे, अगों मुल्क इस्तेमाल करेगा इनू। साडी इत्थे औसत जिहड़ी है जी 25 तो 30 मन आ पैली दी। खर्चा जिहड़ा सानू तकरीबन 5 तो 10 मन दाने बचदे आ। मेहनत 6 महीनों की खाद पानी शानी ला के इन्ना सानू बचदा है। पाकिस्तान का ज़्यादातर रकबा ज़राअत पर मुश्तमिल है और बहुत से लोगों का रोज़गार खेती बाड़ी से मुंसलिक है। बेमौसमी बारिशों ने फसलों को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया है। हमारे फैसलाबाद डिवीज़न में कुल गंदम का काश्ता रकबा जो था वो 20,40,000 एकड़ था, यानी 20,40,000 एकड़ पर गंदम पूरे फैसलाबाद डिवीज़न में काश्त की हुई थी। और उस गंदम को अगर देखा जाए तो माशाल्लाह इस दफ़ा बर वक्त बारिशें हुई, नहरी पानी का इतना कमी नहीं थी जितनी जिन इलाकों में नहरी पानी की कमी भी थी वहाँ भी बारिशों ने आके तो हमारी वो कमी पूरी कर दी, जिससे कुछ नुकसान थोड़ा सा रस्ट की बीमारी का हुआ बारिशों की वजह से गंदम पे, मगर वो इतना नहीं था, तो वो काबिल बर्दाश्त था। कोई चंद % कहीं जगह किसी जगह पे जहाँ ज़्यादा बारिशें थी या नमी थी, गंदम में रह गई, सिट्टे में नमी रह गई, वहाँ ये रस्ट की बीमारी आई, मगर वो इतनी ज़्यादा नहीं थी, काबिल बर्दाश्त थी। मगर ये जो हालिया बारिशें हुई हैं, ज़ालाबारी हुई है, तूफ़ानी आंधियाँ आई हैं, इनसे हमारी जो गंदम की फसल है वो काफ़ी हद तक मुतासर हुई है। इसमें एक अंदाज़े के मुताबिक जो हमने अभी तक मोटा मोटा सर्वे किया है, महकमा ज़राअत के साथ मिलकर और ज़िम्मेदारों के साथ हमारा इंटरेक्शन रहा है और ज़िले और तहसील इंतज़ामिया के साथ हमारा इंटरेक्शन है, उसमें तकरीबन 1,75,000 एकड़ रकबे पर गंदम मुतासरा हुई है। ये गंदम जो है अब जो खड़ी फसल है, अब जब तक गंदम पूरी तरह सूखेगी नहीं तब तक हम इसे हार्वेस्ट नहीं कर सकेंगे। जो तो तबाह हो गई खेतों में वो तो हो गई, वो तब किसी काम की नहीं है, ना वो हार्वेस्ट हो सकेगी ना किसी काम आ सकेगी क्योंकि वहाँ पानी खड़ा है। जब गंदम में 1-2 दिन पानी खड़ा रहे तो उसका सिट्टा जो है नरम हो जाता है और फिर वो जिसका दाना जो है वो ख़राब हो जाता है। एक ज़राई मुल्क होने की बिना पर पाकिस्तान की मैशियत का इन्हिसार ज़राअत पर है। इस तरह की बारिशों से फसलों की तबाही की वजह से पाकिस्तान की मैशियत पर एक सवालिया निशान और ख़तरे का बाइस है। हमारे पास जो स्टोरेज कैपेसिटीज़ हैं उनको अगर इन्हेंस किया जाए और हम अपने जो ज़ख़ायर हैं उनको ज़्यादा अरसे के लिए रख सकें, जो साइलोज़ होते हैं, तो फिर उस सूरत में इस किस्म के नागहानी जो आफ़ात हैं उनसे बचा भी जा सकता है और उसकी प्लानिंग के अंदर खुदा न खास्ता अगर वो नुकसान हो तो हम ज़्यादा अरसे तक जो है उससे जैसे कहते हैं हम निपट सकते हैं। अभी तक जो अर्ली जो कह लें कि जो नुकसानात का जो एक अंदाज़ा है उससे ऐसा लग नहीं रहा कि हमें बरामदात की ज़रूरत पड़ेगी। इंशाल्लाह उम्मीद है, क्योंकि हमेशा हुकूमत जो है ज़ख़ीरा भी रखती है और उन ज़ख़ायर के साथ जो है इसको मैनेज किया जाता है और उम्मीद है कि मैनेज हो जाएगा। ऐसा नहीं लग रहा अभी तक के, लेकिन खुदा न खास्ता अगर ये ट्रेंड रहा तो फिर मुश्किलात जो हैं वो बढ़ सकती हैं।